कन्हैया मित्तल नूं किस तरीके की माफ़ी तुसी देना चाहते हो भी किस तरीके दे नाल ओह तुहाडे कोलों आके माफ़ी मंगण। लेकिन मैं जो चर्च जाएगा तो मैं परसनली उन्हूं गले लगा के उन्हूं विश करना चाहांगा भी तुसी स्वागत है तुसी चर्च दे विच आए हो। असी एक बार सेहा उन्हां दा एक वीडियो नहीं है जिहदे ते असी गल करिए फेमस होण दे चक्कर च मसीह कौम नूं टारगेट कर रहे हैं साडी हुण अरदास तों परे आ। तुसी कहा कि कन्हैया मित्तल सिर्फ फेमस होण वास्ते उन्होंने अजिही शब्दावली वरती है पर कन्हैया मित्तल नूं तां पहलां तों ही बहुत लोग जाणदे ने फिर उन्होंने हुण फेमस क्यों होना। बाइबल च लिखिआ जे तुसी किसे दे पाप माफ करोगे कर्ज माफ करोगे तां तुहाडे भी कर्ज माफ कीते जाणगे। ਤੁਸੀਂ ਬਾਈਬਲ ਪੜ੍ਹੋ ਔਰ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਵੀ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। 13 ਬਾਅਦ ਤੇ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਹੈ। ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਡੇਰਾ ਲਗਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਚਰਚ ਕਹੇ ਤਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ। ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰੀਤੀ ਰਿਵਾਜ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਚਰਚ ਦੇ ਰੂਲ ਐਂਡ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਠਾਈ। ਪਤਾ ਉੱਥੇ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਦਾ। ਅਸੀਂ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣਦੇ, ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਸੰਗਠਨ ਵੱਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਅੰਬਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਇੱਕ ਜਾਗਰਣ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਨਹੈਆ ਮਿੱਤਲ ਵੀ ਸੀਗੇ ਮੌਜੂਦ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਈਸਾਈ ਧਰਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਟਿੱਪਣੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਰ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕਨਹੈਆ ਮਿੱਤਲ 'ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਧਰਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਟਿੱਪਣੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਡੇਰਾਵਾਦ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਲੋਕ ਡੇਰਾਵਾਦ ਨੇ ਉਹ ਚਰਚ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਉਹ ਡੇਰਾਵਾਦ ਹੋਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੀ ਅਜਿਹਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਦੋਂ ਚੁੱਕਣੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ? ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਬੂਤ ਇਕੱਠੇ ਕਰੋ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪੱਤਰਕਾਰੀ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪੱਤਰਕਾਰੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਪੱਤਰਕਾਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਿਊਟਰਲ ਹੋ ਕੇ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਅਜਿਹਾ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਇੱਕੋ ਦਾ ਹੀ ਪੱਖ ਲਿਆ ਹੋਏ? ਮਸੀਹ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਰਤਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਕਨਹੈਆ ਮਿੱਤਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਰਤਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧਰਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਨਹੈਆ ਮਿੱਤਲ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਅਜਿਹੇ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲੇ ਗਏ ਨੇ 3 ਤੋਂ 4 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਸੀਹ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਬੇਅਦਬੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵਕਤ ਸੋਹਨ ਲਾਲ ਜੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਰ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਸੀਹ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਨਹੈਆ ਮਿੱਤਲ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਾਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮਸੀਹ ਭਾਈਚਾਰਾ 2 ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ? ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮਾਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ। ਅਸੀਂ ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਾਪ ਮਾਫ਼ ਕਰੋਗੇ ਕਰਜ਼ ਮਾਫ਼ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਕਰਜ਼ ਮਾਫ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਮੈਡਮ ਇਹ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ। ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਵੀਡੀਓ ਪਾ ਕੇ ਫੇਮਸ ਹੋਣ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਮਸੀਹ ਕੌਮ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਅਤੇ ਗਲਤ ਦੇ ਗਲਤ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾ ਰਹੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਹੁਣ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਤੋਂ ਪਰੇ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸੁਣਦੇ ਆਏ ਵੀ ਮਸੀਹ ਲੋਕ ਜਬਰਨ ਧਰਮ ਪਰਿਵਰਤਨ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਆ ਜਾਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਰਮ ਪਰਿਵਰਤਨ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਧਰਮ ਪਰਿਵਰਤਨ ਲਈ? ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਅਨਪੜ੍ਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਔਰ ਕੋਈ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ, ਕੋਈ ਵੀ ਡਾਕਟਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਲਾਇਰ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਸੂਝਵਾਨ ਸੋਚ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬਣਾਈ ਹੈ ਨਾ ਧਰਮ ਪਰਿਵਰਤਨ, ਇਹਨੂੰ ਹਟਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਗਲਤ ਹੈ, ਇਹ ਬੇਬੁਨਿਆਦ ਜਿਹੜਾ ਤੱਥ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਬਣਾਵਟੀ ਰੂਪ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਧਰਮ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਨਹੈਆ ਮਿੱਤਲ ਸਿਰਫ ਫੇਮਸ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਜਿਹੀ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਵਰਤੀ ਹੈ ਪਰ ਕਨਹੈਆ ਮਿੱਤਲ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਫੇਮਸ ਕਿਉਂ ਹੋਣਾ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਫੇਮਸ ਹੋਣ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮਸੀਹ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਹਮਲੇ ਕਰਾਉਣਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਮਸੀਹ ਚਰਚਸ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਕਰਨਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਾਂਗਾ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੱਟਰਵਾਦ ਸੋਚ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਚੱਲਾਂਗਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੋ ਇਹੀ ਸੋਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸੋਚ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮਸੀਹਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜ਼ਹਿਰ ਉਗਲ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਨਹੀਂ ਫਰਕ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਰਾਜਨੀਤੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ, ਕਾਨੂੰਨ, ਰਾਜਨੀਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਕਾਨੂੰਨ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਿਲਿਆ,
बाबा साहब का अंबेडकर का जो सानू कानून मिलिया, मैं सलाम करता इस कानून नू, बहुत जबरदस्त है। तो लेकिन अगर असी पॉलिटिक्स की गल करिए राजनीति की, तो राजनीति दे विच मैं फड़ा नहीं चाहता। मैं धार्मिक गुरु होने के नाते ये मेरी मर्यादा मैं इजाजत नहीं दिंदी, मैं तो बाहर गल करा। देखो जिथे 10 लोग एक जगह पर, तो तुसी भी जानते हो एक जगह पर धार्मिक आस्था के लिए इकट्ठे होना वह अलग चीज़ है। फिर ये सब सू गुरुद्वारा साहब मंदिर साहब या चर्च या मस्जिद बनाने की जरूरत नहीं, जिते असी देखे उत्थे डेरा ला लेंगे। नहीं, जिते जिहड़ी चीज़ की जिहड़ी जगह की मान्यता है उन्होंने मान्यता देनी पैनी है। असी नहीं दे सकांगे तो रब ने तो दी है, तुहानू सानू भी देनी पैनी है। ये साडी कोई मजबूरी नहीं है, ये रब वल्लों ही है। क्योंकि मैं तुहानू दसदा मैं किराए ते चर्च लगांदा सी, उस जगह पर रब की वह कुदरत वह कृपा नहीं सी जिहड़ी अज चर्च दे विच है। चर्च दे विच है चर्च बिल्डिंग हुण साडे कोल, मैं खुद भी हैरान हाँ। मैं सवेरे प्रेयर करदा शाम नूं सुनी जांदी है, तो मैं बड़ा शुक्र करदा जी, मैं धन्नवाद करदा। मैं कहा रब्बा किड्डी बड़ी कृपा तेरे घर दे विच सानूं एडा, इस करके डेरावा च की हो रहा उहदे लई मैं कोई कमेंट नहीं कर सकदा। पर जे तुसीं अज कन्हैया मित्तल ते आवाज़ चुकी है कि तुहाडे धर्म दे बारे बोले ने, पर तुहानूं फिर यीशू मसीह दी मैं गल करूँगी जिदों तुसीं जवाब नहीं देना चाह रहे उस सवाल का कि तुहानूं लगता कि शायद मैं पॉलिटिक्स विच पा रही हूँ, पर अजिहा कुछ नहीं है। पर जेकर तुसीं कन्हैया मित्तल ते आवाज़ उठा रहे क्योंकि उन्होंने तुहाडे धर्म दे बारे टिप्पणी की है, पर जिहड़े डेरावाद तुसीं कह रहे हो कि लोग डेरावाद ने, वो चर्च वाले नहीं है, पर वो डेरावाद होण दे कारण ही अजिहा प्रचार कर रहे हैं, फिर उन्हां दी आवाज़ कदों चुकनी है तुसीं? उन्होंने आवाज़ चुकने लिए तो तुसी मीडिया हो, असी असी नहीं। एक मिनट मैडम जी, तुसी मीडिया हो, तुसी सबूत कट्ठे करो, प्रशासन नूं दो, तुसी दे सकते हो, तुसी कार्रवाई करा सकते हो। क्योंकि कई बार मीडिया जो कोई खबर दिखाती है तो उसका असर जिहड़ा वो बाहरली देशों तक UNO तक पहुँच जाता, तो इस करके मैं थोड़ा रिक्वेस्ट करूँगा तुम्हें कितने किसी गलत डेरावाद चर्च के गलत अज तक मैं नहीं देखा। मैं थोड़ा एक सवाल पूछना चाहनी हाँ, तुम कभी भी कोई अजिहा पत्रकार या अजिहा कोई न्यूज़ चैनल देखे भी जोड़ा एक पक्ष का होकर चलता? क्योंकि पत्रकारी जिथे तक मैं पढ़ी है, जिथे तक मैं पत्रकारी काम किया, पत्रकार हमेशा न्यूट्रल होकर चलता। कभी तुम अजिहा देखा कि किसी एक पक्ष किसी एको का ही पक्ष लिया हो? देखो जी, मेरा तो यह मनना नहीं है भी पत्रकार एक पासे एक पक्ष दे होकर गल करते हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई कट्टरवाद सोच रखता है तो उसके बारे मैं कुछ कह नहीं सकता। ये आ ते असी तो सिर्फ यही कहने, साडा जिहड़ा मनना ये है, एक बार नहीं कन्हैया मित्तल ने बार बार वीडियो दे विच कमेंट किए, बार बार वीडियो दे विच, ठीक है, जिथे भी स्टेज पर जाने उत्थे जाके वह की करते हैं, वह साडे जिहड़े प्रभु यसू के खिलाफ धर्म नहीं। मैं तुहानूं पहला कहांगा यसू मसीह धर्म नहीं है, ठीक है, तो यसू मसीह के खिलाफ बोलते, साडे प्रभु के खिलाफ बोलते हैं, असी माफ़ करने लिए तैयार हैं, लेकिन माफ़ी का एक प्रोसैस भी होंगे। देखो मेरा आखिरी सवाल थोड़ा यही होएगा, कन्हैया मित्तल को किस तरीके की माफ़ी तुम देना चाहते हो, भी किस तरीके के नाल वो थोड़े को आके माफ़ी मंगन? कन्हैया मित्तल मेरा भरा है, पता नहीं मैं उसकी उम्र कितनी है, लेकिन मैं हो सकता उसके नाल बड़ा या छोटा है, लेकिन मैं जो चर्च च आएगा तो मैं परसनली उन्होंने गले लगा के उन्हें विश करना चाहाँगा भी तुम स्वागत है, तुम चर्च के आए हो, तो ये बढ़ के तो कोई वो नहीं, साड़ी ये टारगेट थोड़ी, वो भी बाल बच्चेदार आदमी हो सकता कन्हैया मित्तल ने गलती की है, पर साड़ी दुश्मनी वो पत्नी तो वो बच्चों नाल नहीं है, इस करके असी कदे नहीं चाहेंगे भी उन्होंने सज़ा होगी। लेकिन असी यही चाहते हैं जे उन्हें गलती की है तो उन्होंने एहसास हो भी मैं गलती की, यही है बस साडा जिहड़ा संदेश, होर कुछ नहीं है। और असी माफ़ कर माफ़ तो पहले दिन, देखो जी गल है मैनू किसी का नहीं पता, मैं अपना जानता, अगर मैं अपने मन च किसी लिए मैल रख ली जी मैं प्रेयर करदा ना वो सुनी नहीं जानी, और मैं ये तजर्बा किया किसी लिए मैं अपनी बरकत क्यों रोका, ये है ना, से इस करके मेरा रब ना रिश्ता किसी लिए क्यों खराब हो गई, और असी न्यूट्रल हैं। सानू तो मैं तुहानू दसना चाहता, मेरे 1998 दे विच एक संगठन वालों मैनू अंबाले दे विच बहुत बुरी तरह ना मारिया गया सी, और डॉक्टर ने पूछा रिपोर्ट बना के थाने भेजी, और उन्होंने पूछा भी इन्हों हक च बनती कार्रवाई की जाए जिन्होंने मारिया, तो उस वक्त भी पवित्र आत्मा जिहड़ा साडे प्रभु यीशु मसीह का आत्मा है वो सानू दसदा सी भी माफ़ कर दो, बदला लेना साडा काम नहीं। सो असी तो सिर्फ कन्हैया मित्तल तो यही चाहते भी किसी भी चर्च च आए तो आके उसका स्वागत होएगा, उसका विरोध नहीं होएगा, कोई उसके खिलाफ नारे नहीं लगाएगा, क्योंकि पहली गल तो चर्च के विच चर्च है जिहड़ा, चर्च में इसलिए चर्च जाने जाता क्योंकि उत्थे शांति का माहौल, शांतमय तरीके दे नाल उन्हां नूं माफ़ी दित्ती जाए। सही है जी, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। सो ये सीगे साडे नाल सोहन लाल जी, जिन्हां ने अज जलंधर दे विच प्रेस वार्ता की है कन्हैया मित्तल दे मुद्दे नूं लैके कि यीशु जिहड़ा मसीह धर्म है उहदे उपर उन्होंने टिप्पणी की सी कि किस तरीके की माफ़ी की मांग कर रहे हैं। मैं शगुन बब्बर कैमरामैन विजय दे नाल जलंधर।